बरसात का मौसम शुरू हो गया है और बरसात में खांसी तो एक आम बात है। तो चलिए खांसी को ठीक करने के लिए मैं आज आपको एक होम रेमेडी बताता हूँ जिससे कि आपकी खांसी कम से कम 3 दिनों में ठीक हो जाएगी। आपको क्या करना है, तुलसी के पत्ते ले लेना है, जिंजर ले लेना है और थोड़ा सा शहद ले लेना है। सबसे पहले आप जिंजर का रस निकाल लीजिए, उसके बाद तुलसी का भी रस निकाल लीजिए और दोनों को मिला लीजिए। उसमें थोड़ा सा शहद डाल लीजिए, आपके पास एक बहुत अच्छी कफ सिरप तैयार हो जाएगी। और इसको आपको, अगर कोई छोटा बच्चा है तो सुबह, दोपहर और शाम एक एक चम्मच पिलाइए। और अगर आप 18 साल से ऊपर है तो आप 2-2 चम्मच ले सकते हैं सुबह, दोपहर और शाम। आप देखना 3 ही दिन में बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा और बहुत ही जल्दी आपकी खांसी भी बंद हो जाएगी।